नमस्कार साथियों, उम्मीद करते हैं सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। हरियाणा के सभी डिपार्टमेंट में कार्यरत क्लर्कों के लिए हार्ट्रॉन एससीटीसी के टाइपिंग टेस्ट के ऑनलाइन फॉर्म निकल चुके हैं। जैसे ही आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाते हैं हार्ट्रॉन की, आपको जो है ये दिखाई देगा नोटिस, जिसमें आप देख सकते हैं आज की ही डेट में फॉर्म भरने स्टार्ट होंगे। स्टार्टिंग डेट फॉर सबमिशन ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन 13/12/2023 से, और अंतिम जो तिथि होगी ऑनलाइन एप्लीकेशन की वो होगी 19 दिसंबर 2023। और एडमिट कार्ड जो डाउनलोड होंगे 22/12/2023 से एडमिट कार्ड डाउनलोड होंगे। ये जो टाइपिंग टेस्ट होता है वो क्लर्कों के लिए अनिवार्य होता है, चाहे वो रेगुलर क्लर्क हो या अन्य किसी बोर्ड कॉरपोरेशन निगम में कार्यरत हो। उसकी वार्षिक जो इंक्रीमेंट है, जिसको हम वेतन वृद्धि कहते हैं, वो तभी लगेगी जब उसका टाइपिंग टेस्ट पास होगा। तो दोस्तों, बड़ी अपडेट है। जिस भी अभी तक क्लर्क का ये टाइपिंग टेस्ट पास नहीं है वो अपना जो फॉर्म है ज़रूर अप्लाई कर सकता है और टाइपिंग टेस्ट के लिए जो एग्ज़ाम है वो दे सकता है। आज की डेट से फॉर्म भरने शुरू हो चुके हैं। 13/12/2023 से अंतिम तिथि 19 दिसंबर है और 22 दिसंबर से जो एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड होने शुरू हो जाएंगे। और अगर आप ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है अप्लाई ऑनलाइन, इस पर जाकर आप अपना जो फॉर्म है वो अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इंटरफेस खुल जाएगा। इसमें कुछ जो डिटेल है आपके द्वारा भरी जानी है। एससीटीसी फॉर हरियाणा गवर्नमेंट रेगुलर एंड कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉय ओनली। जो हरियाणा सरकार में रेगुलर एम्प्लॉयज़ हैं, क्लर्क्स और या कॉन्ट्रैक्चुअल है, सभी के लिए ये मैंडेटरी है टाइपिंग टेस्ट। टेस्ट मंथ जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे 12वां दिन आपको सेलेक्ट करना होगा दिसंबर 2023 में। प्लेस ऑफ जो टेस्ट है 2 जगह एग्ज़ाम होगा, या तो अम्बाड़ा या गुरुग्राम। जो भी आप सेलेक्ट करना चाहते हैं वो सेलेक्ट करें। जैसे हम अम्बाड़ा पर देंगे इसमें। उसके बाद एग्जेम्प्टेड फ्रॉम पार्ट 1 एंड पार्ट 2, 2 प्रकार के जो पेपर है वो लिए जाते हैं इसमें। पहला तो होता है नॉलेज टेस्ट, यानी कंप्यूटर के क्वेश्चन आते हैं, और दूसरा होता है टाइपिंग टेस्ट। अगर आप पहले पेपर से छूट है आपकी, यानी ऑलरेडी आपके पास या तो कोई डिप्लोमा है कंप्यूटर का या फिर आपने पहले ये एग्ज़ाम पास किया था, तो आपको यस क्लिक करना है, यस। और अगर आपने नहीं किया है पहले टेस्ट तो आपको नो क्लिक करना है। जैसे यस बाय एग्जेम्प्टेड सर्टिफिकेट, अगर आपके पास सर्टिफिकेट है तो आप यस कर देंगे। यस ऑलरेडी क्लियर पार्ट 1, अगर आपने पहले ही पार्ट 1 पेपर पास किया है तो भी आप यस करेंगे। यस ऑलरेडी क्लियर्ड पार्ट 2 और नो, जैसे हम यस कर देंगे अगर हम पहले पेपर से छूट प्राप्त करना चाहते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर जो सर्टिफिकेट है वो अपलोड करना होगा पहले पेपर पास होने का, जो पिछली बार किया था। उसके बाद ऑप्शन फॉर पेपर 2 टाइपिंग टेस्ट ऑन कंप्यूटर, हिंदी में आप देना चाहते हैं या इंग्लिश में देना चाहते हैं या दोनों में देना चाहते हैं, उस हिसाब से आप सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे हम इंग्लिश सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद आपको कैंडिडेट का नाम लिखना है। यहाँ पर जो भी आपका नाम है, पिता का नाम लिखेंगे, डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे, मेल फीमेल सेलेक्ट कर लेंगे, मोबाइल नंबर, ईमेल नंबर लिख देंगे, अपना आधार नंबर लिख देंगे, दूसरा मोबाइल नंबर लिख देंगे, कंप्लीट कोरस्पॉन्डिंग एड्रेस, ये सारी की सारी जो डिटेल है, एड्रेस, सिटी, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट, पिन कोड। उसके बाद आपको फ़ोटो अपलोड करनी है 100 KB तक। उसके बाद जो सिग्नेचर है वो अपलोड करने होंगे 100 KB तक GIF फॉर्म में। उसके बाद एम्प्लॉयमेंट की जो डिटेल है, आप कहाँ सर्विस करते हैं, रेगुलर है या कॉन्ट्रैक्चुअल हैं, किस डिपार्टमेंट में है आप, एजुकेशन में हो, इरिगेशन में हो, या जितने भी महकमे हैं, जो भी आपका महकमा है उसकी डिटेल आप इसमें भर देंगे। उसके बाद डेट ऑफ ज्वाइनिंग, कब ज्वाइन किया आपने उस डिपार्टमेंट में। उसके बाद अभी तक कितने आपने पेपर दिए हैं, और 354 रुपये की जो अमाउंट है वो आप भर देंगे और अपनी जो फीस है वो कटवा लेंगे। तो दोस्तों, ये जो प्रक्रिया है वो रहेगी ऑनलाइन फॉर्म भरने की। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलेंगे नई वीडियो में। धन्यवाद।